हाँ बच्चों देखो, आज हम इंग्लिश में पढ़ेंगे फाइंडिंग साउंड ऑफ ओ, मतलब ओ की ध्वनि वाले शब्द। ठीक है बच्चों, हमने फाइंडिंग साउंड ऑफ ए पढ़ लिया, फाइंडिंग साउंड ऑफ ई पढ़ लिया। आज पढ़ेंगे फाइंडिंग साउंड ऑफ ओ, यानी ओ की ध्वनि वाले शब्द। ठीक है, उनके एग्जाम्पल भी लिखेंगे कि कैसे बोलते हैं। ठीक है ना बच्चों। देखो सबसे पहले बताओ ये क्या लिख रहा है, ओ। क्या लिख रहा है बच्चों, ओ। ओ की ध्वनि कैसे निकलती है हिंदी में, ओ। कैसे निकलती है, ओ। देखो एग्जाम्पल देखो बच्चों, सब बताओ क्या लिख रहा है, पी ओ टी। पी ओ टी, इसको हम क्या बोलेंगे, देखो पी की ध्वनि निकलती है प, ओ की ओ, टी की क्या निकलती है ट। पी ओ, ये दोनों क्या, इसको क्या बोलेंगे, पी ओ पो। क्या बोलेंगे, पो। टी की क्या निकलती है ट, पॉट। क्या बन गया ये, पी ओ टी पॉट। देखो अब एम ओ टी, एम ओ टी, एम की क्या निकलती है म, ओ की निकलती है ओ, तो ये दोनों क्या मिल गए, बन गए मो। टी का क्या निकलता है ट, एम ओ टी मॉट। सी ओ टी, सी की ध्वनि निकलती है क, ओ की निकलती है ओ, टी की निकलती है ट। सी और ओ मिलकर क्या बनाएंगे, कॉट। क्या बन गया, कॉट। अब अगला देखो, एच ओ टी, एच की ध्वनि क्या निकलती है ह, ओ की ओ, टी की ट। एच ओ बनकर क्या बनाएंगे, हॉ, टी की ट, हॉट। क्या बन गया बच्चों, एच ओ टी हॉट। एन ओ टी, एन की ध्वनि क्या निकलती है न, ओ की निकलती है ओ, टी की निकलती है ट, एन ओ टी नॉट। एन ओ मिलकर क्या बनेंगे, नॉट। क्या बन गया, एन ओ टी नॉट। अब देखो ओ के, ओ की क्या निकलती है ओ, और इसको क्या बोलते हैं हम, के। क्या हो गया, ओ के, ओके। अब देखो एफ ओ एक्स, एफ की निकलती है फ, ओ की निकलती है ओ, एक्स की ध्वनि निकलती है एक्स, तो एफ और ओ मिलकर क्या बनाएंगे, फॉक्स। क्या मिल गया, एफ ओ एक्स फॉक्स। ठीक है बच्चों। अब इसी तरह ये देखो, डी ओ जी, डी की ध्वनि क्या निकलती है ड, ओ की निकलती है ओ, जी की निकलती है ग। क्या निकलती है जी की ध्वनि बेटा, ग। अब देखो डी और ओ मिलकर क्या बनाएंगे, डॉ ग। क्या निकलती है जी की ध्वनि ग, डॉग, डॉग, डी ओ जी डॉग। एल ओ जी, एल की ध्वनि क्या निकलती है ल, ओ की ओ, जी की क्या बताई थी अभी ग। देखो एल और ओ मिलकर क्या बनाएंगे, लॉ ग, एल ओ जी लॉग। देखो अब पी ओ जी, पी की ध्वनि क्या बताई थी प, ओ की ओ, जी की ग। पी और ओ मिलकर क्या बनेंगे, पौ ग, पी ओ जी पॉग। टी ओ पी, टी की क्या निकलती है ट, ओ की क्या निकलती है ओ, पी की क्या निकलती है प। टी और ओ मिलकर क्या बनेंगे, टॉप, टी ओ पी टॉप। देखो पी ओ पी की ध्वनि क्या निकलती है प, ओ की ओ, फिर पी की प, पी ओ मिलकर क्या बनेंगे, पॉ प। क्या बन गया बच्चों, पॉप। अब इधर देखो, एल ओ पी, एल की ध्वनि क्या निकलती है ल, ओ की ओ, पी की प। एल और ओ मिलकर क्या बनेंगे, लॉ प, एल ओ पी लॉप। ठीक है बच्चों, एक बार दोबारा देखो, पी ओ टी पॉट, पॉट। एम ओ टी मॉट, मॉट। सी ओ टी कॉट, कॉट। एच ओ टी हॉट, हॉट। एन ओ टी नॉट, नॉट। ओ के, ओ के, क्या बोलेंगे इसको, ओके। एफ ओ एक्स फॉक्स, डी ओ जी डॉग,
LOG लॉग, POG पॉग, TOP टॉप, POP पॉप, LOP लॉप। ठीक है बच्चों, देखो होमवर्क में भी आपको ओ की ध्वनि वाले शब्द लिखने और इन सबको पढ़ना भी सीखना है। ठीक है बच्चों, देखो आपको POT पॉट ऐसे लिखना है, इनको मत लिखना। ठीक है, ये तो समझाने के लिए लिखे हैं ना बच्चों। यहाँ से POT पॉट से लेके पूरे LOP लॉप। ठीक है, ये पूरे लिखने और इनको पढ़ना भी सीखना सब। ठीक है बच्चों।